क्या तुमने कभी सोचा जब हमें भूख लगता है तो हमारा पेट गुड़गुड़ क्यों करने लगता है? चलो आओ जानते हैं इसके पीछे का फैक्ट। देखो होता क्या है, तुमने भी कभी नोटिस किया होगा जब भूख लगती है तो पेट गुड़गुड़ की आवाज आने लगती है। ये आवाज भूख की नहीं, मूवमेंट की होती है। आप बोलोगे मूवमेंट? हाँ, हमारे पेट और इंटेस्टाइन अंदर से हमेशा हिलते डुलते रहते हैं। जब पेट खाली होता है तो दिमाग एक सिग्नल भेजता है जिसे कहते हैं हंगर हार्मोन ग्रेलिन। इस सिग्नल के बाद पेट और इंटेस्टाइन जोर से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ताकि बचा कुचा फूड, गैस और लिक्विड आगे पुश हो सके। और तो खाली पेट में कोई खाना आवाज को दबा नहीं पाता, इसलिए मूवमेंट गुड़ गुड़ की आवाज सुनाई देती है। सिंपल सी बात है, पेट बोल रहा होता है बॉस खाना भेजो जल्दी, और इसीलिए पेट में आती है आवाज गुड़ गुड़ की। अब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए, क्योंकि मैं ऐसे फैक्ट डेली डालता हूँ।